अंदर जा रही जिसको इसको वो फिरना ते और बाना वेंच डालते हैं वेंच। वो बहुत बैठ गई जी, बिल्कुल डूब रही है। और भी बैठ रही है, और भी जा रही है इनसे। गाड़ी पीछे लगाता हूँ मैं। ये इसकी अपनी वेंच काम नहीं कर रही। इधर इसके साइड पे खड़ो यार। हां परले पास निकलो माजे जल्दी ला वेंच। व्हाट तले बैग मैं तो तू बाश को वेट नहीं लगा सकती। चलो खैर कोई गल नहीं नहीं जी उधर से उठा नहीं, वो वेंच लगाते ना, वेंच से उतरेंगे। सबर कर यार संजी तू वजह ना ला ओए चला ना गाड़ी से लगा गाड़ी बस जाएंगे जिंदाबाद। एक बार आगे कार पीछे आए थे बाबा पीछे ना है जी। दिक्कत लगाए, थोड़ा दिक्कत लगा ले, निकल जाएगी। दिक्कत होगी दिक्कत है। रजा इधर वेंच रोल करेगा लाइट स्टार्ट कर ऐसे कर जाओ।
मोशन देगा, अच्छा मोशन देगा। यार तो बड़ी खराब फसाई थी यार वो उसकी यार वो उस टाइम डूब रही थी यार। रंग मार लिया उसने। मटर कमाल लेंगे। हाँ ये दोनों जीपें कितने आराम से निकल गई। हाँ सर बेंच को तो पता ही नहीं लगता है। ये क्या है पत्थरों पे? ये क्या है? दम ही नहीं है। ओहो, ये इसमें मतलब मोशन नहीं तोड़ेगा। अच्छा याद रख। चला जा भाई ये बस मोशन में रख। हाँ कितने नहीं बात टेंशन नहीं ले। रेत खतरनाक है, रेत नहीं है। जा जा मोशन में थोड़ा मोशन में नहीं तो रहा जा, सही है। बोले वो बस रहा है। चल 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 मोशन नहीं तोड़ना। गाड़ी का फ्यूल जो है ना, ओहो नहीं ना मोशन कम। आई इधर से बहुत स्टीप है जी, इधर से नहीं चढ़ सकते। चले वो क्या कह रहा है? वो कहता है कि डिब्बी है तो आपने पे साइड से जाना है। तो वही सही है। इस तरह क्रॉस ना चली जाएगी ऊपर सीधा। ये तो भैया शार्ट नहीं लग रही है वाली। ये वाली उधर जाओ, पीछे भी है। उनसे पूछ उधर क्या है? वो जा रहे चले वो जा। पीछे और उनको नवीन भी उनको बोल उधर कुछ है कि नहीं, उधर जाते हैं। ये नहीं चढ़ेगी, नहीं चढ़ेगी। रमीश भाई जी वो उनसे पूछो वो उस जगह पे कुछ है कि नहीं।
एक्सीलेटर की तार निकली हुई है। नहीं चढ़ेगी, छोड़ दे आज। नहीं नहीं तार निकल गई। आधा मक्के में वैसे उतरी इतनी मुश्किल से ये V12 भी लिया ना पेट्रोल तब भी नहीं चढ़नी। ये तू चार से आप नहीं देखो मैं चार कर समय तो नहीं कर रहा चलो तो ताओ सोने जानना वो जरा बता दी सब ने इतना याद नवीन इधरों नहीं चढ़ दी यार इन ते जाके। हाँ ये गड्डी ने जेड़ी वड़ भी गई ने ते निकल भी गई ने तुसी गड्डी वाड़ो वापस भी ना आवे बहुत मुश्किल है। हाँ क्यों नबी साहब ऐ चढ़ वैसी ना बिल्कुल चढ़ो आज आ रात अपनी थोड़ी पहले साहब टायर तो सीधे कर चढ़ने वास्ते एवे ना मारो क्लच प्लेट मारो ऐसे छोड़ दो नहीं जोर नहीं लगना गड्डियां हो तो पैना 2-2 किलोमीटर दूर साहब एवे ना करो खराब हो ऐसे भी चाहती सीधी सीधा है फिर जाएंगी बस। और नहीं चढ़नी यार सोचो सनी भाई बचा इधर यार। सनी भाई इधर नहीं चढ़नी, इधर नहीं चढ़नी। तो चढ़ नहीं हटा चले चले अहमद भाई आप कर ले आए हैं।
हाँ जी हाँ सीधे जाए बस ये कौन है हमारे दरिया के पार है पहाड़ है अच्छे ट्रैक से अभी आप बैठकर तो सारी जगह